ये रहा शुक्र ग्रह वीनस का असली आवाज, जिसे अरबों रुपए लगा के भी आप नहीं सुन पाते। रशिया इकलौता ऐसा देश है जिसने शुक्र ग्रह यानी वीनस को टच किया है। व्यूनेरा नाम का स्पेसक्राफ्ट सीरीज वीनस पे गया था। वहाँ 400 डिग्री सेल्सियस की गर्मी सहा था। इतना डेंजर सिचुएशन कि व्यूनेरा सिर्फ 23 मिनट तक वहाँ टिका था। उसी 23 मिनट में उसने फोटो भेजा, रिकॉर्डिंग भेजा, सब भेजा। 230 करोड़ रुपए लगे थे सिर्फ 23 मिनट के लिए। यानी जितनी देर वो स्पेसक्राफ्ट वहाँ पे था, हर एक मिनट का 10 करोड़ रुपए। ऑडियो तो आपने सुन लिया और ये वीनस ग्रह का रॉ पिक्चर भी आप देख पा रहे होंगे। लेकिन आप ये आर्ग्यू कर सकते हो कि धरती के बाहर स्पेस में तो कहीं भी हवा है ही नहीं, आवाज कहाँ से? भाई वीनस शुक्र ग्रह पे असल में हवा है, एक पूरा एटमॉस्फेयर है वहाँ पे, जो कि धरती से 92 गुना ज्यादा मोटा है। तो इसलिए हाँ, वहाँ धरती की तरह तूफान भी चलता है और तूफान के हवा का आवाज भी